आमतौर पर कोयले में 0.2% से 8% तक सल्फर पाया जाता है, परंतु कभी कभी कुछ कोयले में सल्फर की मात्रा 11% तक पाई जाती है, जिसको जलाए जाने पर सल्फर डाइऑक्साइड, सल्फर ट्राइऑक्साइड की भारी मात्रा वातावरण में मुक्त होती है, जो ऊपर उड़कर वातावरणीय नमी के साथ मिल जाते हैं और बाद में अम्ल वर्षा कराते हैं। अम्लीय वर्षा या जिसे एसिड रेन भी कहा जाता है, इसके कारण से ताजमहल इत्यादि जैसे स्मारक भवनों को बहुत ज्यादा क्षति पहुंचती है और इससे जलाशय और भूमिगत जल भी प्रदूषित होती है। कोयले के जलने से ज्यादा मात्रा में वातावरण में सल्फर मुक्त ना हो, इसके लिए कोयले का डिसल्फीकरण किया जाता है। कोयले का डिसल्फीकरण सूक्ष्मजीवों का उपयोग करके भी किया जाता है।